अच्छा, अस्थमा हो गई है। अस्थमा मतलब सांस फूलती है। हाँ। अच्छा, मनोरथ पूर्ण होगा, लाभ होगा, स्वास्थ्य का मनोरथ सफल होगा, संतति को लाभ होगा। संतति में लाभ होगा मतलब बच्चे ठीक ठाक रहेंगे तथा घर पर सुख शांति। खांसी ठीक होगी, क्या लिखा है? खांसी ठीक होगी। और आगे आओ अम्मा, अभी आगे जाओ। हाँ, बस बस बस। बोलो सीताराम सरकार की जय। देखिए, आराम से बचा के आइए जाइए। बेटा उधर से ही का ही लेना है, इधर का चालू है, इधर का नहीं लेना है। हाँ। पहली बार मिल रहे हो? हाँ। कभी मिले नहीं? नहीं। कहाँ रहते हो? मुझसे सुना नहीं। बोलो, क्या पूछना चाहते हो? क्या समाधान चाहिए? समाधान 5 साल हो गए। अच्छा। और घर में शांति नहीं। अच्छा, अस्थमा हो गई है। अस्थमा मतलब सांस फूलती है। हाँ। अच्छा, और कोई बात? बाकी सब ठीक। यही पूछना है? हाँ। आपको दिक्कत शरीर में कब से हो रही है? 5 साल हो गए। खड़े मत हो, हमारे पीछे तो बिल्कुल मत खड़े हुआ करिए। हाँ। 5 साल हो गए। 5 साल से आपको दिक्कत हो रही है। हाँ। क्या सांस चलती है हाँ। कि खांसी आती है? खांसी भी है और सांस भी फूलती। अच्छा, ठीक है। डॉक्टर को दिखाया आपने? दिखाया। क्या बोले डॉक्टर? डॉक्टर नॉर्मल बता रहे, रिपोर्ट निकालते हैं। 2-3 महीने से जब भी डॉक्टर बोलेंगे तभी नॉर्मल है। ठीक है, कोई बात नहीं। और कोई बात? तो घर पे क्या हो गया? घर पे सुख शांति का ही नहीं है। शांति झगड़ा करते हो दोनों लोग? आपकी पत्नी है? बच्चे बच्चे। अच्छा, बच्चे बच्चे। हाँ। हमने सोचा बच्चे बच्चे कौन झगड़ा कर रहे हैं? बहनों। आप झगड़ा करते हो? ठीक है। हंस कहाँ रहे? चलो पढ़ो। मनोरथ पूर्ण होगा, लाभ होगा, स्वास्थ्य का मनोरथ सफल होगा, संतति को लाभ होगा। संतति में लाभ होगा मतलब बच्चे ठीक ठाक रहेंगे तथा घर पर सुख शांति। खांसी ठीक होगी, क्या लिखा है? खांसी ठीक होगी। 2025-26 तक सफलता होगी, आशीर्वाद लाभ होगा। ठीक है। आपको खांसी आती है, इन्फेक्शन बैक्टीरिया हो गया है, कीड़े लगे हैं अंदर। ठीक है। डॉक्टर को आपने दिखाया है, दवाई लग नहीं रही है। दवाई नहीं लग रही। ठीक है। आप दवाई खाते हैं, दवाई में आपको लगता है कि दवाई कुछ फायदा नहीं कर रही है, तो मनोरथ पूर्ण होगा, लाभ हो जाएगा। स्वास्थ्य का मनोरथ सफल होगा, संतति में लाभ होगा तथा घर पर सुख शांति होगी। कहाँ लिखा है? पढ़ो। है ना? हाँ, हिंदी में है पर ये थोड़ा मोटा अक्षर है जो। हाँ, पढ़ो। मेरे को भी उतना नहीं इतना बढ़िया हमने लिखा है, बताओ। तो पढ़ पूजा। हाँ, पढ़ने तो बताओ, पढ़ने बताओ। मनोरथ पूर्ण होगा, लाभ होगा, स्वास्थ्य का मनोरथ सफल होगा, संतति में लाभ तथा घर पर सुख शांति होगी। यही पूछा इन्होंने। खांसी ठीक होगी, कहाँ लिखा है? खांसी ठीक होगी। कहाँ खांसी है? किसको खांसी आती है? मेरे को ही। हमें कैसे पता? हमें बताया था? नहीं। फोन करा था? नहीं। तो वायरलेस लगा हमारे पास, नहीं। फिर मुझे कैसे पता कि आपको खांसी आती है? बरोबर बताया। खांसी ठीक होगी, हनुमान जी कृपा करेंगे, आशीर्वाद। ठीक है। हम आपको उपाय बताते हैं, वो उपाय आपको